अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। तो कैसे हैं आप लोग। तो आज हम स्पीकर रिपेयर करेंगे। ये कंप्यूटर के स्पीकर जो है ये पावर ऑन तो हैं, लेकिन इसमें आवाज़ नहीं आ रही बिल्कुल। मोबाइल में अपन या कंप्यूटर में जिसमें लगा रहे हैं ये बिल्कुल आवाज़ नहीं दे रहा है, वो साउंड वगैरह नहीं दे रहा। तो अपन इसको खोलेंगे पहले। तो देखते हैं इसमें क्या मसला आ रहा है। ये देख सकते हैं इसके अंदर ट्रांसफार्मर लगा हुआ है। ये है 9 वोल्ट 2 एम्पियर का ट्रांसफार्मर लगा हुआ है। तो ये अपन ने सर्किट बाहर निकाल लिया है। मैं आपको बोर्ड में लगा के दिखाता हूँ। ये मैंने इसका तार बोर्ड में लगाया। ये देख सकते हैं ये ऑन तो हो गया है। तो ये देख सकते हैं मैंने ये दूसरे स्पीकर में से लीड निकाली है। तो अपन ये लगा के देखते हैं इसमें कि लीड का ही मसला है या किसी और चीज़ का मसला है। तो ये देख सकते हैं जैसे ये ब्लैक है। ये मैंने ब्लैक तार हटा दिया। इधर अपन ब्लैक की जगह ये वाला लगा देंगे। ठीक है, फिर अपन वाइट हटा देंगे। तो अपन ये प्लग लगा लेते हैं सॉकेट में। ये अपने बोर्ड में अपन ने प्लग लगा दिया। ये देख सकते हैं इसकी लाइट जल गई, ऑन हो गया। अब अपन मोबाइल में लगाते हैं। साउंड सुना दो इसका। ये अपने मैंने पैक कर लिया स्पीकर ही। मैं इसको आपका साउंड सुनाता हूँ इसको। ये देख सकते हमने सॉन्ग प्ले कर लिया है। ये जैक थोड़ा मसला कर रहा है मेरे बॉडी का।